लड़के बाप को गले नहीं लगाते हैं, ना कभी बाप की गोद में सर रखकर सोते हैं। बाहर में रहने वाले लड़के जब घर फोन करते हैं तो मां से बात करते हैं और बाप पीछे से दबी आवाज में कहता है, उससे कह दो टेंशन ना ले, मैं अभी जिंदा हूं। आपको मेरा सलाम है सर।